हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर अनदर चैनल वालटेक। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा जो मैंने एक जो Realme X जो मोबाइल ख़रीदा है उसका जो है पूरा डिटेल्स आपको जो दिखाऊंगा एंड बताऊंगा और इनको फुल अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करके आज के वीडियो में जो है पूरा दिखाऊंगा। चलो वीडियो को अंत तक देखना, जिससे जो आपको वीडियो मज़ा आए तो वीडियो को लाइक कर देना एक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये जो मोबाइल है हमने फ़्लिपकार्ट से बाई किया था और फ्लिपकार्ट से हम कल ही ऑर्डर दिया था। जो ये प्रोडक्ट आज हमको जो है मिल गया है, डिलीवरी बॉय आज ही हमको जो है डिलीवर किया है। सो चलो वीडियो को आगे की तरफ बढ़ाए। सो पहले इसको हम काट लेते हैं, उसके बाद आपको जो है आगे की प्रोसेस दिखाते हैं।
दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अपनी तरफ से लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना, और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।